अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का हमारा मौजू है केरा। केरा जो है ये एक बहुत ही ख़तरनाक और बहुत क्रॉनिक ये मरज़ है जिसका मिजाज गर्म और खुश्क तहरीक का यह मरज़ है, क्योंकि इसके अंदर नब्ज़ जो है वो गर्म और खुश्क शदीद चलती है। और इसके इलाज के अंदर बहुत सी पेचीदगी हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मरज़ है कि जिसमें खून दिमाग के अंदर तख़दीर असाब पैदा हो जाता है, यानी दिमाग के अंदर सुकून आ जाता है। और इसका इलाज ये होता है कि दिमाग के अंदर खून की जो ब्लड सर्कुलेशन है उसको बेहतर करने के लिए अदवियाँ दी जाती हैं, ताकि खून की तरफ ब्लड सर्कुलेशन बढ़े और मरज़ जो है वो ठीक हो जाए। तो इसका बेहतरीन जो इलाज है वो ये है कि टांगें ऊपर और सर नीचे रखने की वर्जिश जो है वो की जाए। उसके अलावा इस मरज़ के अंदर दिमाग की एपिथेलियल जो टिश्यूज़ होते हैं, जो झिल्लियाँ होती हैं, उनके अंदर सोजश हो जाती है, जिसके नतीजे में रतूबात पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। जब मरीज़ गर्म खुश्क ग़िज़ाएँ खाने से परहेज़ करता है तो गले से केरा गिरता रहता है। खाना खाने के बाद इसकी मिकदार बढ़ जाती है। कभी जर्द कभी सफ़ेद रंग की बलगम जो है वो खारिज होना शुरू हो जाती है। दिन ब दिन ये मर्ज़ बढ़ता जाता है, जिसकी वजह से सांस में दुश्वारी पैदा होनी शुरू हो जाती है। सर के जो बाल हैं वो वक़्त से पहले सफ़ेद होना शुरू हो जाते हैं। इंसान को भूल की मर्ज़ राहक हो जाती है, यानी कि इंसान भूलना शुरू हो जाता है। ज़ोफ़े बसर यानी आँख से नज़र आना भी बहुत कम हो जाता है। दांत कमज़ोर हो जाते हैं। कानों से सुनाई देना मुश्किल हो जाता है। ये एक आम केरे की अलामात हैं। तो इसके इलाज के लिए एक नुस्ख़ा है जिसको T45 के नाम से बनाया जाता है। वो दो गोलियाँ सुबह शाम, सुबह दोपहर शाम खाने के बाद इस्तेमाल की जाएँ तो उससे ये यकीनन ये जो मसला है ये ठीक हो जाता है। सबसे पहले बलगम जो जल्द आती है उसको निकालने के लिए T45 की दो गोलियाँ ये अगर इस्तेमाल की जाएँ तो ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। इसके अलावा जब बलगम बिल्कुल रकीक सफ़ेद होनी शुरू हो जाए या सफ़ेद आनी शुरू हो जाए तो उस वक़्त एक नुस्ख़ा है सफ़ूफ़े ठंडक के नाम से, वो इस्तेमाल करवाया जाए। और रात को सोते वक़्त अतरीफ़र कशनीज़ ये आम बाज़ार से दवाई मिल जाती है, इसका इस्तेमाल करवाया जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। सफ़ूफ़े ठंडक का नुस्ख़ा मैं आपको बताता हूँ, जिसके अंदर ज़ीरा सफ़ेद, कशनीज़, खसखास, मगज़ तरबूज, मगज़ खरबूजा, मगज़ ख़यार, दालचीनी और कुश्ता गौदंती, ये सब चीज़ें बराबर वज़न लेकर 6 ग्राम दवा सुबह और शाम खाना खाने से पहले इस्तेमाल की जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। उसके अलावा एक असाबी मकवी माजून है जो कि दिमाग को ताकत देने के लिए बहुत ही अच्छी है, जिसके अंदर मगज़ बादाम, काजू 1 किलो, मगज़ तरबूज 1 किलो, सौंफ 500 ग्राम, कशनीज़ 300 ग्राम, काली मिर्च 30 ग्राम, किशमिश 250 ग्राम, खसखास 500 ग्राम, गुलकंद 4 किलो, इन सब अद्वियात को पीस कर गुलकंद के अंदर मिलाकर इसकी माजून बना ली जाए। और ये जो माजून है ये 10 से 20 ग्राम रात को आधा किलो दूध नीम गर्म करके उसके साथ खाना खाने से पहले अगर इस्तेमाल की जाए या सुबह खाली पेट इस्तेमाल की जाए तो ये भी दिमाग को ताकत देती है। केरे के लिए बहुत ही आला और मुफीद है।